जैसे आप लोग फेसबुक का रील देख रहे हैं तो दिस रील हैज नो साउंड, ऑडियो में बिकॉम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट्स, चेंज ऑफ अदर इशू। यहाँ जैसे प्रॉब्लम आ रही है ओके वाले पे क्लिक करें, यही प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। आप लोग प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, सबसे पहले फेसबुक ऐसे प्रेस करना होगा। फिर यहाँ प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे ऐप इन्फो यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आने के बाद स्टोरेज वाले पे जाना है, क्लियर कैचे कर देना है, बैक आ जाना है। अब फिर आपको प्ले स्टोर यहाँ पे आना है, यहाँ पे आने के बाद आपको फेसबुक ये लिख के सर्च करना है। अगर फेसबुक जैसे आप लोग लिखेंगे, अगर फेसबुक में अपडेट ऑप्शन आ रहा है तो सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद ओपन करना है तो उससे प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग टाइटल पे क्लिक करके फुल वीडियो को वॉच करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।